चैलेंज जी मुझे बड़ा इंस्पायर करते रहते हैं कि तुम कुछ सुनाओ सुनाओ, लिखते हो तो सुनाते क्यों नहीं। मैं कई साल से लिख रहा हूँ लेकिन उन्होंने कहा कि भाई जो लिखा है वो बाहर तो लाओ, मालूम तो पड़े दुनिया को। लेकिन आपको देखकर आज मेरे लिखे हुए दो तीन शेर मुझे याद आ रहे हैं। मुझ पे तुम बस इतना सा एहसान तो करो, मुझ पे तुम बस इतना सा एहसान तो करो, बेफिक्र सा बैठा हूँ परेशान तो करो। मुझ पे तुम इतना सा एहसान तो करो, बेफिक्र सा बैठा हूँ परेशान तो करो, गुजर लो मोहल्ले में से बाहों में बाहें डालकर। गुजर लो मोहल्ले में से बाहों में बाहें डालकर, मेरी नहीं तो अपनी झूठी शान तो करो। जब से तुमको देखा है मैंने पीना छोड़ दिया, जब से तुमको देखा है मैंने पीना छोड़ दिया, अब एक ही नशे पे जिंदा हूं, सम्मान तो करो। वाह जी, जो आपको सुनाने जा रहा हूं आज, ये सब यंग जनरेशन के लिए है। एक जमाने में वन साइड इश्क बड़ा हुआ करता था, एक तरफा मोहब्बत। हाँ, बहुत लोग करते थे, सारी जिंदगी निकाल देते थे एक तरफा मोहब्बत में। जी जी। अब ऐसा नहीं है, अब तो ऑनलाइन मोहब्बत है, मोहब्बत किसी से, जुदाई किसी से, शादी किसी और से, डिवोर्स किसी और के साथ, है ना। जहन से मिटा दिया, जहन से मिटा लिया, जहन से मिटा दिया तो कोई बात नहीं। जहन से मिटा दिया तो कोई बात नहीं, आंख से गिरा दिया तो कोई बात नहीं। गिला तो ये है कि इतला भी दी तो रकीब ने, रकीब मतलब जो प्यार में दुश्मन होता है आपका। जहन से मिटा दिया तो कोई बात नहीं, आंख से गिरा दिया तो कोई बात नहीं, गिला तो यह है कि इतला भी दी तो रकीब ने, मुझको घर भुला दिया तो कोई बात नहीं। पैरों में पड़े रहते हम तो ऐसी चीज हैं, पैरों में पड़े रहते हम तो ऐसी चीज हैं, ताउम्र साथ निभाते हम ऐसी चीज हैं, नाजो नखरे भी उठाते हम ऐसी चीज हैं, बेदर्दी से घर ठुकरा दिया तो कोई बात नहीं। जुनूने इश्क तुम मेरा आजमा तो लेते, जुनूने इश्क तुम मेरा आजमा तो लेते, आईने को नाम मेरा तुम बता तो देते, अपनी दास्ताने इश्क को कुछ हवा तो देते, मिलने से पहले ही गवा दिया कोई बात नहीं। भयेंगे तुम्हारे अश्क तो पी लूंगी मैं, भयेंगे तुम्हारे अश्क तो पी लूंगी, तो पी लूंगी मैं, जख्म घर लगे तो उनको सी लूंगी मैं, भलाएं अपने सर तुम्हारी भी लूंगी मैं, अगर वादा हर एक भुला दिया तो कोई बात नहीं। तुमने कहा था तुम्हारी खातिर नई गाड़ी ली है, अच्छा तुमने कहा था तुम्हारी खातिर नई गाड़ी ली है, पर गाड़ी की हर किश्त तो मैंने ही दी है। फिर भी उसमें इस गरीब को सवारी ना दी है, रकीब को साथ बिठा लिया तो कोई बात नहीं। वादा है शादी तुमने मुझसे ही तो किया था, वादा है शादी तुमने मुझसे ही तो किया था, साथ निभाने का अहद मुझसे ही तो किया था, वरमाला का वो हार मेरी खातिर तो लिया था, किसी और के गले में डाल दिया तो कोई बात नहीं। और आखिरी सुनिए, एक तरफा मोहब्बत कहां तक जाती है जी। मेरी दी हुई साड़ी ही तो पहनी थी तुमने, ओहो मेरी दी हुई साड़ी ही तो पहनी थी तुमने, फिर भी वो बात ना कही जो कहनी थी तुमने। मेरी दी हुई साड़ी ही तो पहनी थी तुमने, फिर भी वो बात ना कही जो कहनी थी तुमने, पर जो बात मैंने कही कहां सहनी थी तुमने, पर जो बात मैंने कही कहां सहनी थी तुमने, मुझको बाउंसर बुला के उठवा दिया। बहुत बहुत धन्यवाद, क्या बात है, थैंक यू राकेश जी, थैंक यू। आखिर मिलवाई थी भाई, होता है पत्नियों का, ऐसा होता है हिंदुस्तान में, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, पति पत्नी का रिश्ता ऐसे टूटता नहीं है। जैसे एक पत्नी ने अपने पति को कहा कि ऐसा है तुम मुझे कंगन दिला दो ना तो मैं 7 जन्मों तक तुम्हारा साथ निभाऊंगी। इसने कहा कंगन के साथ हार भी दिला दूंगा, कान के झुमके भी निकालूंगा, बात इसी जन्म तक रहने दे बस।
भाई आदमी एक जन्म में तड़प रहा है, तुम आगे की बात करो, लेकिन यात्रा में ऐसा हो जाता है। तुम तो फिर भी मतलब युवा तो नहीं हो, लेकिन जो भी हो, लेकिन राकेश जी आपकी उम्र में मान ले किसी का ब्याह हो जाए। जी मेरी उम्र अभी है ही क्या? नहीं अभी तो कुछ नहीं, आपकी उम्र तो अभी कुछ है ही नहीं, पर मान लीजिए आपसे 10 साल बाद किसी का 70 साल की उम्र में ब्याह हो जाए, तो 70-80 साल की उम्र में किसी का ब्याह हुआ और यात्रा पे जाने के पहले वो जो जिनकी शादी थी वो दूल्हा गया दवाई की दुकान पे, ऐसा करो घुटने के दर्द की गोली दे दो, थोड़ा गर्दन वाली भी दे दो, थोड़ा इधर बाम है, बाम बाम दे दो, एक पत्ता एसिड का भी दे दो। तो किसी ने पूछा क्या चल रहा है, हनीमून की खरीदारी चल रही है। लेकिन उम्र से मुझे याद आ गए वो कवि जो अपनी उम्र छुपाने का बड़ा जुगाड़ रखते हैं, और उम्र छुपाने में क्या क्या किस्से हो सकते हैं। उम्र की बात होती है तो मैं एक कवि सम्मेलन में गया भाइयों, वहां पर मैंने एक वृद्ध कवि थे उनके लिए साष्टांग प्रणाम किया, तो उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं की, लेकिन एक कवित्री ने जाके दूर से प्रणाम किया तो उन्होंने दोनों हाथों से आशीर्वाद दिया। वहीं से गीत का जन्म होता है, सुनाए जी। असली के चक्कर में नकली माल बांध कर घर को लाते, केवल देख सफेदी सिर पर लोग हमेशा शीश झुकाते, केवल सफेदी देख, केवल देख सफेदी सिर पर लोग हमेशा शीश झुकाते। तन से उम्र ढली है लेकिन मन से बचपन नहीं गया है, तन से उम्र ढली है लेकिन मन से बचपन नहीं गया है, बनकर घूमे छैल बिहारी मानो यौवन नया नया है। युवती के सिर अपने दोनों, युवती के सर वापस करिए, युवती के सिर अपने दोनों धीरे धीरे हाथ फिराते, असली के चक्कर में नकली माल बांध कर घर को लाते, केवल देख सफेदी सिर पर लोग हमेशा शीश झुकाते, केवल देख सफेदी सिर पर, केवल देख सफेदी सिर पर लोग हमेशा शीश झुकाते, बाहर से है धवल चांदनी पर अंदर मावस की रातें, बाहर से है धवल चांदनी पर अंदर मावस की रातें, सुना रहे हैं अपने बीते झूठी सच्ची सारी बातें। पतझड़ का मौसम है फिर भी, पतझड़ का मौसम है फिर भी घोर वसंती तीर चलाते, असली के चक्कर में नकली माल बांध कर घर को लाते, केवल देख सफेदी सिर पर लोग हमेशा।